भाई साहब ये लोग क्या कर रहे हैं ऐसे यार। भाई इन लोगों को तो गोली भी नहीं लगेगा लगता है। अबे तेरी इसको तो लग गया भाई एक AWM। भाई क्या कर रहा है, क्या कर रहा है ये लोग इसके अंदर घुस के। भाई ऐसे मारूंगा तो बहुत सारा गोली लग जाएगा, ग्रेनेड से मारना पड़ेगा इन लोगों को यार। भाई नहीं फूटा यार ग्रेनेड से भी। यार मेरे तो ऊपर से सारे लोग आ गया था मेरे ऊपर रश करने, मैं तो भाग गया। गलत सीन भाई साहब, गलत सीन। गाइस सारे लोग पेज को फॉलो कर लो यार, 3 लाख फॉलोअर होने वाला है, जल्दी जल्दी फॉलो करो सारे लोग। अरे ओपी यार, मजा आ गया गाइस। खत्म, टाटा बाय बाय गुड बाय। चलो मिलते हैं स्ट्रीम पर।